साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ ने पाकिस्तान फ़ौज और ISI पर कठपुतली के तौर पर इमरान खान की हुकूमत लाने और उनकी हुकूमत को गिराने का इल्ज़ाम लगाया। शरीफ ने 11 हिज़्ब इख्तिलाफ़ के मुत्तहिदा पाकिस्तानी जमहूरी मूवमेंट को गुजरेवाला में एक रैली से वर्चुअल खिताब के दौरान कहा। अफवाज के कायदीन को निशाना बनाते हुए उन्होंने कहा कि साल 2018 के चुनाव में जनरल कमर बाजवा ने धांधली की ताकि उनकी सरकार हुकूमत से बाहर करके नाअहल इमरान खान को हुकूमत में ला सके। जनरल बाजवा को मुल्क को इसका जवाब देना होगा।